बेटा खाना तैयार है, आके खा लो। हाँ अभी आया। पापा ये तो देखने में बहुत टेस्टी लग रहा है। हाँ वो तो है ही, अब मैं काम पे जा रहा हूँ, तुम बदमाशी मत करना। पापा मेरे लिए कितना मेहनत करते हैं, मेरे लिए इतना अच्छा खाना बनाया और पैसा कमाने के लिए दिन भर बाहर काम भी करते हैं। आइडिया, आज मैं उनके लिए कुछ बनाऊंगा। तो चलो जल्दी से एक मछली पकड़ लेता हूँ। अरे जाली में ये क्या आ गया। अब चलो थोड़ी सब्जियां भी ले लेता हूँ।